हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एजू हंट चैनल। नाउ हमारा नेक्स्ट टॉपिक है नेचर एंड वेराइटीज ऑफ स्टिमुलस, जो कि आपके चैप्टर 5 एनसीईआरटी बुक में क्लास 11 के साइकोलॉजी में दिया है। तो अब इसमें देखते हैं, हमने पिछली वीडियो में सेंसेशन, अटेंशन और इंटरप्रिटेशन दैट इज परसेप्शन पढ़ा था। नाउ हियर, सिंस हमारे पास सेंसरी रिसेप्टर्स होते हैं, सेंसरी रिसेप्टर्स मतलब जो बेसिक सेंसेस है दैट इज नोज, ईयर, आईज, स्किन और टंग। ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू स्टिमुलस, स्टिमुलस मतलब जो भी हमारे सामने कंडीशन होती है दैट इज द हैपनिंग और इवेंट विच इज इन फ्रंट ऑफ अस। तो एवरी स्टिमुलस इज रिक्वायरिंग डिफरेंट सेंसेस। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको कोई फ्रेग्रेंस आता है, कोई खुशबू आती है, तो आपका कौन सा सेंस रिक्वायरमेंट होगा? योर नोज विल बी रिक्वायर्ड टू फील दैट फ्रेग्रेंस। एंड अगर आपको कलर देखना है, तो कलर देखने के लिए आपको क्या चाहिए? योर आईज आर रिक्वायर्ड टू सी द कलर। ओके, सो डिफरेंट स्टिमुलस इज रिक्वायरिंग different types of senses. So according to uh, here, there are basic five senses: nose, eyes, ears, skin and tongue. But psychology के हिसाब से there are seven senses. ठीक है, मतलब इस पांच सेंस के अलावा, बेसिक सेंस के अलावा दो सेंस और हैं जो कि डीप सेंसेस में आते हैं, जिसको हम देख नहीं सकते बट रियलाइज कर सकते हैं। वी कैन रियलाइज द सेंसेस, एग्जिस्टेंस ऑफ दीज सेंसेस। सो फर्स्ट इज कॉल्ड काइनेस्थेटिक एंड वेस्टिबुलर। तो आपकी बॉडी में जो जॉइंट्स होते हैं, लिगामेंट्स होते हैं, जिससे आपकी बॉडी के पार्ट्स कोऑर्डिनेटेड वे में मूवमेंट करते हैं, तो उस मूवमेंट को रियलाइज करने के लिए हमारी ये दो सेंसेस काम करवाते हैं, काइनेस्थेटिक सेंस और वेस्टिबुलर सेंस। ठीक है। तो काइनेस्थेटिक सेंस क्या करता है? आपकी बॉडी के मूवमेंट्स को रियलाइज करवाता है, और वेस्टिबुलर सेंस क्या करता है? आपकी बॉडी के पोजीशंस को रियलाइज करवाता है। ठीक है। सो अकॉर्डिंग टू साइकोलॉजी देयर आर सेवन सेंसेस: नोज, ईयर, आईज, स्किन, टंग एंड काइनेस्थेटिक सिस्टम, वेस्टिबुलर सिस्टम। जिसमें काइनेस्थेटिक सिस्टम क्या करता है? हमें बॉडी मूवमेंट्स बताता है, और वेस्टिबुलर सिस्टम हमें बॉडी की पोजीशंस बताता है। तो हमने अभी तक क्या पढ़ा था? सेंसेशन, दैट इज हम जो भी इनिशियल एक्सपीरियंस किसी भी हैपनिंग्स को फेस करके लेते हैं, वॉट एवर एक्सपीरियंस वी टेक फ्रॉम अ पर्टिकुलर स्टिमुलस, इनिशियल एक्सपीरियंस, इमीडिएट एक्सपीरियंस, दैट इज कॉल्ड सेंसेशन। उसको बोलेंगे सेंसेशन। तो सेंसेशन में क्या हो रहा है? हमारे सेंसेस स्टिमुलस को पकड़ रहे हैं, डिटेक्ट कर रहे हैं, और उस स्टिमुलस को डिटेक्ट करने के बाद, उसमें रजिस्टर होने के बाद, हम उस कंडीशन को अटेंशन दे रहे हैं, स्टिमुलस को अटेंशन दे रहे हैं। और जब हम उस स्टिमुलस पे ध्यान देते हैं, तो हम उसमें से मीनिंग निकालते हैं कि हमारे सामने क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है। सो दैट टाइप ऑफ मीनिंग वी ड्रॉ आउट फ्रॉम आवर माइंड. So first we detect the stimulus, then we pay attention on the stimulus, and then we encode that stimulus. हम उस stimulus के meaning को interpret कर रहे हैं, encode कर रहे हैं, समझ रहे हैं। ठीक है। तो आपकी बुक में एक टर्म दिया है, sense modality, which means different types of senses are used for different types of stimulus. ठीक है। So that is called sense modality. ठीक है। Now there is a relation between, a positive and coordinated relation between each and every stimulus and the sense which is required for that stimulus. ठीक है। तो उस रिलेशन को क्या बोलेंगे? जब हम रिलेशन की स्टडी करते हैं कि हर इवेंट हैपनिंग या स्टिमुलस के साथ जब भी हम फेस करते हैं, तो हमारे सेंसेस की रिक्वायरमेंट होती है। सो एवरी स्टिमुलस इज रिक्वायरिंग सेंसेस। तो एक पॉजिटिव कोऑर्डिनेटेड रिलेशन है, तो उस रिलेशन की स्टडी को बोलेंगे, स्टडी ऑफ रिलेशन बिटवीन सेंसेस एंड स्टिमुलस इज कॉल्ड साइकोफिजिक्स। दैट इज कॉल्ड साइकोफिजिक्स। तो some different important terms are given in your book according to NCERT chapter 5 syllabus, that is sensory receptors are your nose, eyes, ear, skin and tongue, जो आपके senses information को receive करते हैं, that's why these are called receptors. Then
Additionally, in psychology, you have two deep senses which cannot be seen but which can be realized. That is kinesthetic sense, your body movements, and vestibular sense, your body positions. So, we always detect stimulus through our senses and we pay attention to that stimulus and then we draw the meaning, interpretation of that stimulus which is happening in front of us. So this is called sensation, where your different senses organs are used for attending different types of stimulus. And here finally the study of relation between senses and your stimulus is called psychophysics. So these were the important terms, and in the next video we are going to discuss about absolute लिमेन and difference लिमेन, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है. Thank you.